हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अंजनास किचन। मैं आपके साथ आज एक चिकन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, ढाबा स्टाइल चिकन। तो इसके इंग्रेडिएंट मैं आपको नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहती हूँ। मैं फटाफट बनाकर दिखा रही हूँ। मेरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आप इसके इंग्रेडिएंट देख सकते हैं। मैं उसमें इंग्रेडिएंट्स, हर रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स मैं उसमें डालती हूँ। तो देखिए 4 टेबल स्पून हमने ऑयल, मस्टर्ड ऑयल लिया है। कढ़ाई पे गर्म होने के लिए हमने गैस जलाकर रख दिया है। इसमें मैं 2 तेज़पत्ते पहले ऐड कर देती हूँ। ऑयल थोड़ी हमारी और गर्म होगी। देखिए मस्टर्ड ऑयल को हमने धुआं आने तक गर्म कर लिया है। गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देते हैं। तेज़पत्ते हमने डाल दिए हैं। 1 टीस्पून जीरा ऐड कर रही हूँ। जीरा हमारा चटकने लगा है। जीरा हमारा चटक गया है। ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट मैं ऐड कर रही हूँ। देखिए अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट हमने डाल दिया है। इसकी क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और 750 ग्राम चिकन की मैं बना रही हूँ, ढाबा स्टाइल चिकन। तो देखिए इसे हमने ऐड कर दिया है। थोड़ी सी इसका कच्चापन निकल जाए, इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का। तो 1 मिनट इसे भून लेते हैं। उसके बाद हम इसमें प्याज, हमने 4 मीडियम साइज़ के प्याज को हमने इस तरह से पीस कर पेस्ट बना लिया है, इसे ऐड कर देंगे। तो देखिए अदरक, लहसुन, हरी मिर्च 1 मिनट हो चुके हैं भूनते हुए। प्याज भी ऐड कर देते हैं इसमें। और मीडियम फ्लेम पर हमें इसे भूनना है। तो प्याज के साथ मैं नमक भी थोड़ी सी 1/2 टीस्पून ऐड कर रही हूँ ताकि हमारा प्याज जल्दी से भून जाए। और फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर यदि आप नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपकी कमेंट का मुझे हमेशा से इंतज़ार रहता है और मैं आपके सारे कमेंट का जवाब ज़रूर देती हूँ। और नोटिफिकेशन के लिए जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो देखिए इसे प्याज का कच्चापन निकलने तक 2 मिनट इसे भी भून लेते हैं। देखिए 1 मिनट हो गए हैं। प्याज भी 1 से 2 मिनट हो गया है। हमने प्याज को हल्का भून लिया है। इसे हमें साथ में भूनना है। जिस तरह से ढाबे वाले बनाते हैं मैं उस तरह से बना रही हूँ। 5 हरी मिर्च हमने इसमें ऐड किया है, इसलिए लाल मिर्च में कम ही ऐड करूँगी। 1/2 टीस्पून मैं ऐड कर रही हूँ। तीखा आप अपने हिसाब से, यदि आपको हरी मिर्च पसंद नहीं है तो आप सिर्फ लाल मिर्च से बना सकते हैं या सिर्फ हरी मिर्च से ही बना सकते हैं। तो इस तरह से लाल मिर्च 1/2 टीस्पून और हल्दी पाउडर 1 टीस्पून, धनिया पाउडर 2 टीस्पून डालेंगे हम। जीरा पाउडर 1.5 टीस्पून, कश्मीरी मिर्च का पाउडर मैं हरी मिर्च से बना रही हूँ इसलिए कश्मीरी मिर्च इसमें ज़रूर ऐड करूँगी। और ढाबे वाले चिकन खाते होंगे तो आप देखते होंगे उनका कलर कितना खूबसूरत आता है। तो ये कश्मीरी मिर्च का कमाल है फ्रेंड। तो वे कश्मीरी मिर्च ज़रूर ऐड करते हैं। तो मैं, आप देख सकते हैं छोटी सी स्पून है उससे मैं 2 टीस्पून कश्मीरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। सारे मसालों को मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। देखिए सारे मसाले को हमने मिक्स कर लिया अच्छी तरह से। अब मैं इसमें साथ में ही चिकन ऐड कर दूंगी। तो चिकन भी साथ में ही भुनेंगे हमारे मसाले के साथ साथ। तो चिकन को हमने अच्छी तरह से धोकर साफ कर लिया है और इसे मैं अच्छी तरह से, चिकन को धोकर हमने साफ कर लिया है, इसे ऐड कर देंगे। इसे मिक्स कर लेते हैं मसालों के साथ इस तरह से। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर भून लेते हैं। मसाले भी हमारे भूनेंगे, साथ साथ में हमारे चिकन भी भूनेंगे। तो इसे पहले भून लेते हैं। उसके बाद में इसमें अभी थोड़ी सी मैंने नमक ऐड की थी, थोड़ी और नमक मैं ऐड कर देती हूँ इसमें। 1 टीस्पून, 1/2 टीस्पून नमक हमने प्याज भूनते वक्त ऐड किया था और 2 टीस्पून नमक मैं ऐड कर रही हूँ।
और बाद में यदि कम या ज़्यादा हुई कम हुई तो मैं बाद में ऐड करूँगी। इसे मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप मुझे फेसबुक में भी जाकर देख सकते हैं। फेसबुक की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी मैं। आप उसमें भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। अंजनास किचन के नाम से मेरी फेसबुक में पेज बनी हुई है, तो आप चाहें तो फेसबुक में भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो देखिए, इसे मिक्स कर देते हैं और मीडियम फ्लेम पर हमें इसे बहुत ही अच्छी तरह से भून लेना है। तो मसाले और चिकन हमारे साथ में भूनेंगे और इसका कलर आप देखिएगा फ्रेंड्स, बिल्कुल ढाबे वाला कलर आएगा। तो चलिए इसे भून लेते हैं। थोड़ा सा इसे कवर कर करके भूनेंगे। इस तरह से कवर कर देते हैं। 2-2 मिनट के बाद हम इसे खोलकर चलाते रहेंगे बीच बीच में। थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, ये हमने घर में अपने मिक्सर में ग्राइंड की हुई है। तो बिल्कुल ताज़ी कुटी हुई काली मिर्च है। छोटी वाली स्पून से मैं ऐड कर रही हूँ, तो 1.5 टीस्पून मैं ऐड कर दूँगी और इसे हमें भूनते रहना है। 2-2 मिनट में कवर कर देते हैं, या आप खोलकर भी भून सकते हैं। 2-2 मिनट बाद में इसे इस तरह से बीच बीच में चलाते रहना, ताकि हमारे ये नीचे में कढ़ाई में तले में लगे ना। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, अभी कितनी अच्छी इसकी कलर आई है। आप इसे एक बार ट्राई जरूर कीजिएगा। बिल्कुल ढाबा वाली चिकन है। और तेल हमने ज़्यादा ऐड नहीं किया है, लेकिन इसमें इसलिए ऑयल दिखेगी क्योंकि कश्मीरी मिर्च जिसमें भी आप ऐड कीजिए उसमें तेल जो है वो ऊपर आ जाती है। तो चलिए इसे भून लेते हैं। देखिए 10 मिनट हो चुके हैं इसे भूनते हुए। आप देख सकते हैं ये चिकन हमारी भून गई है और ऑयल ऊपर आ गए हैं। थोड़ी सी और मैं इसे भूनूंगी। तो 2 मीडियम साइज़ के टमाटर का हमने पेस्ट तैयार करके रख लिया है। अब हम इसे ऐड कर देंगे ताकि हमारा टमाटर भी साथ में भून जाए। और टमाटर को भी हम 5 मिनट भून लेते हैं। करीब करीब भून चुकी है, लेकिन हमें इसे और भूनना है। आप देख सकते हैं कलर और ऑयल ऊपर आ गई है। तो 10 मिनट हमने इसे बीच बीच में 2-2 मिनट में हमने ढक्कन हटाकर चला लिया था। तो इसे बीच बीच में चलाते हुए ही भूनना है और मीडियम फ्लेम पर भूनना है, ताकि हमारे मसाले अच्छी तरह से भुने। हाई फ्लेम पर भुनेंगे तो मसाले जल जाएंगे, भुनेंगे नहीं। देखिए 5 मिनट और हमने टमाटर डालने के बाद इसे भून लिया। आप देख सकते हैं चिकन हमारी भूनकर रेडी हो गई है। ऑयल हमारी ऊपर आ गई है। आप देख सकते हैं कश्मीरी मिर्च डालने की वजह से इस तरह ऑयल हमारी ऊपर आ जाती है। यदि आप कश्मीरी मिर्च नहीं डालेंगे तो कलर आपका अच्छा नहीं आएगा और ऑयल आपको दिखेगी भी नहीं, क्योंकि ऑयल हमने इसमें ज़्यादा यूज़ ही नहीं किया। तो ये भून गई है। ये 1 टीस्पून, हाफ टी स्पून मैं गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। थोड़ी सी और ऐड करूँगी, आपको अपने चिकन के हिसाब से ऐड कीजिएगा। तो 1 टीस्पून के करीब हमने गरम मसाला इसमें ऐड कर दिया। इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। ये चिकन बनकर रेडी हो गई है फ्रेंड्स। यदि आप ग्रेवी वाली चिकन नहीं खाना पसंद करते, इस तरह का पसंद करते हैं, तो ये रेडी है। इसमें हरी धनिया डालिए और खाइए। लेकिन मैं ग्रेवी के लिए ग्रेवी वाली बना रही हूँ ढाबा स्टाइल, इसलिए मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। तो जो टोमेटो की प्यूरी हमने डाली थी उसमें थोड़ी सी पानी हमने, वो बेकार ना हो जाए, इसमें थोड़ी पानी, ये हाफ कटोरी पानी इसे ऐड कर देते हैं। और मैं गर्म पानी यूज़ कर रही हूँ, तो गर्म पानी आप भी यूज़ कीजिएगा। ठंडी पानी बिल्कुल मत डालिएगा चिकन में। और गिलास से 1 गिलास पानी मैं ऐड कर रही हूँ। देखिए 1 गिलास, 1.5 गिलास पानी हमने इसमें ऐड किया है ग्रेवी के लिए। और कलर बिल्कुल बहुत ही अच्छा आया है। तो इसे ढक कर 5 मिनट के लिए हम और इसे पका लेते हैं। उसके बाद हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे ढाबा स्टाइल चिकन बनकर बिल्कुल रेडी है। तो इसे गैस को अब हम कर देते हैं ऑफ, और मैं आपको दिखा देती हूँ कि कितनी अच्छी तरह से पक गई है। आपको एक बार चेक करके दिखा देती हूँ कि हमारी जो चिकन है वो बहुत ही अच्छी तरह से पक चुकी है। एक पीस मैं निकालना चाह रही हूँ अच्छी, जिसे मैं आपको दिखा सकूँ। आप देख सकते हैं इतनी बड़ी पीस है। और मैं इसे देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी तरह से एक स्पून से मैंने इसे कट किया और ये बहुत ही अच्छी तरह से पक कर रेडी हो गई है।
तो मैं एक और पीस दिखा देती हूँ आपको। देखिए, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह पक कर रेडी हो गई है हमारी चिकन, और इसकी हड्डियाँ भी बहुत ही अच्छी तरह से पक चुकी हैं। हड्डी में से मांस जो है वो अलग होने लगे हैं। तो ये हमारी रेडी हो गई है। गैस को कर लेते हैं ऑफ। वाह फ्रेंड्स, देख सकते हैं बिल्कुल ढाबे वाली कलर आई है ना, बिल्कुल ढाबे वाली कलर भी आई है, टेस्ट भी आपको वही मिलेगी। आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बस इसमें हम ये ताज़ा फ्रेश हरा धनिया, कोरिएंडर लीव्स इस तरह से ऐड करते हैं, और चलिए इसे सर्व करते हैं। आप इसे गर्मा गर्म रोटी, पराठे, नान, फ्राइड राइस, सिंपल राइस, किसी के साथ भी आप इसे ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मेरे मुंह में सचमुच पानी आ रही है फ्रेंड्स, मैं तो जा रही हूँ इसे खाने। आप भी फटाफट बनाइए और इसे खाइए। चलिए इसे सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए, ये बनकर रेडी हो गई है। एक बोल में हमने इसे निकाल लिया है। बिल्कुल ढाबा स्टाइल चिकन बनकर रेडी है। आप इसे फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मेरी वीडियो को देखने के लिए थैंक यू।